मिशन 2024 के लिए विपक्षी दलों की एक बड़ी बैठक का आयोजन किया गया है जो पटना में संपन्न हो रही है। यहां पर राहुल गांधी पहुंच गए हैं, शरद पवार पहुंच गए, कई बड़े चेहरे पहुंच रहे हैं। इसके साथ साथ अलग अलग प्रदेशों के कुल 6 मुख्यमंत्री भी पहुंच रहे हैं। यूपी से पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव भी इस बैठक में शामिल होंगे, क्योंकि बताया जाता है कि अगर केंद्र की कुर्सी पर कब्जा करना है तो यूपी की 80 लोकसभा सीट बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। लेकिन इस बैठक से उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री और बसपा प्रमुख मायावती ने किनारा भी कसा है और साथ ही कल उन्होंने एक ट्वीट करके तंज भी कसा था। कुछ देर के बाद यह बैठक शुरू होगी और देखना यह होगा कि इस बैठक में किस तरीके के निर्णय लिए जाते हैं।